तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से हम इस लैपटॉप की जो है रैम किस तरह से हम रिप्लेसमेंट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं या अपग्रेड कर सकते हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये लैपटॉप जो है वो HP का है। मैं आपको दिखा दूं, ये HP का लैपटॉप है और इसका मॉडल क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। ये इस लैपटॉप का जो है ये मॉडल है यहाँ पे HP 15BS003TU। तो ये मॉडल आप जो है इस मॉडल की जो रैम है वो आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं आपको उसमें बताऊंगा वीडियो में कि आप कितनी ज़्यादा इसमें अपग्रेड कर सकते हैं, मैक्सिमम कितनी कर सकते हैं। तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। तो इसमें मैं दिखाता हूँ किस तरह से हम रैम को रिमूव करेंगे। तो इसकी मैं वीडियो बना चुका हूँ किस तरह से हम ये कवर ओपन करते हैं। तो ये मेरा कवर मैंने पहले से ही ओपन कर लिया है, तो उसकी वीडियो भी मैंने बना दी है। और ये DVD रोम और बैटरी कैसे रिप्लेसमेंट कर सकते हैं और कैसे निकालेंगे, तो ये आप देख सकते हैं इसकी वीडियो। तो आज मैं आपको बताऊंगा रैम वगैरह की। ये स्पीकर है, तो स्पीकर की भी मैंने बताया किस तरह से आपके स्पीकर अगर ख़राब हो जाए लैपटॉप के, वैसे स्पीकर ख़राब नहीं होते, तो कैसे रिप्लेसमेंट कर सकते हैं, वो वीडियो भी मैंने डाल दी है, वो आप देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है मैं आपको बताता हूँ आज इसमें रैम के बारे में। तो एक रैम तो यहाँ पे लगी है और दूसरी रैम जो है इसके पीछे होगी, तो उसके लिए हमें पूरा मदरबोर्ड खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो है कि रैम कैसे निकालते हैं और कौन सी रैम है इसके अंदर लगी है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे ये जो आप देख रहे होंगे ये लॉक है, तो इस तरह से हम नेल से अपने इसको पीछे की तरफ स्लाइड करते हैं, छोड़ देते हैं और फिर दूसरी साइड में जाते हैं। ये यहाँ आप देख रहे होंगे इसी तरह से नाखून स्लाइड, तो ये ऊपर आ जाता है। ऊपर आने के बाद आपको इस तरह से हल्के से शेक करके और रैम को निकालना है। तो ये देखेंगे आप, ये रैम आ गई है यहाँ पे। और मैं आपको इस रैम का दिखा देता हूँ ये कौन सी इसमें रैम लगी हुई है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो ये है, इसमें लगी है 4GB और 1RX। और उसके बाद जो है PC3L, एक होती है PC3 और एक होती है PC3L। तो इसके अंदर आप जो भी अपनी रैम रिप्लेस करेंगे या अपग्रेड करेंगे तो इसमें आप PC3L लगाएंगे। और इसमें जो हार्ट्स होते हैं वो हार्ट्स आप मैक्सिमम जितने भी ज़्यादा या कम ले सकते हैं, तो उसमें फ़र्क नहीं पड़ता, आपकी रैम जो 100% वर्क करेगी। ये सैमसंग की रैम लगी है इसमें, तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो हार्ट्स आप कितने भी मैक्सिमम और ले सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन आपका ये PC3L जो है ये आपको देखना पड़ेगा इसके अंदर। और ये जो है DDR3 है, तो इसलिए इस पर 3 है। तो ये देखिए इस तरह से रैम है। तो हो सकता है एक रैम इसके यहाँ पे अंदर लगी होगी, क्योंकि इसमें एक ही रैम दिख रही है यहाँ पे। तो वो मैं आपको बाद में वीडियो में दिखा दूँगा, क्योंकि अभी मुझे इसके बारे में बताना है। ये कीबोर्ड जो है मुझे चेंज करना है। यहाँ पे जो है ये कीबोर्ड लगा हुआ है, ये देखिए मैं नया कीबोर्ड यहाँ पे मैंने लाया हूँ। ये नया कीबोर्ड यहाँ पे रखा हुआ है, इसकी भी मैं वीडियो बनाऊँगा। और ये प्रोसेसर वगैरह की बनाऊँगा। तो मैं अलग अलग वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि छोटी होती है तो लोग देखना पसंद करते हैं। बड़ी वीडियो मैं बना दूँगा 1 आवर की, तो कोई नहीं देखेगा। तो मैं ये प्रोसेसर वगैरह, फिर वाईफाई कार्ड कहाँ पे होता है, तो ये सब चीज़ों की मैं बताऊंगा। देखिए यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये बायोस बैटरी है। अगर कभी आपकी बायोस में प्रॉब्लम आ रही है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये केस आपको ओपन करना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ पे आ सकते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ रैम हम कैसे लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये रैम रखी है, तो यहाँ पे आप देखें ये कट लगा हुआ है और यहाँ पे ये वाइट कलर का 1 के पास कट है। तो यहाँ पे हमें यही देखना है कौन सा हिस्सा इसमें लॉन्ग है और कौन सा शॉर्ट है, तो यहाँ पे लगाना है। मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए कट है। यहाँ पे रखने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, ऐसे नीचे प्रेस कर देना है धीरे से। तो ये आपकी रैम लग गई है। अगर इसमें सेकंड रैम होगी उसकी वीडियो मैं अलग बता दूंगा, क्योंकि ये मुझे पूरा मदरबोर्ड निकालना है और ये कीबोर्ड इसमें लगाना है, तो उसकी वीडियो अलग बनाऊँगा। तो ये मैंने रैम की बना दी है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू फॉर नाउ।